अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम एक ऐसे बेहतरीन इंजेक्शन के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर हमारे वेटरनरी प्रैक्टिशनर धड़ाधड़ इसका इस्तेमाल करते हैं। ये इंजेक्शन पूरी दुनिया के अंदर तो इसका इस्तेमाल कम कर दिया गया है, लेकिन ये इंजेक्शन पाकिस्तान और इंडिया के अंदर जो है वो धड़ाधड़ हमारे वेटरनरी प्रैक्टिशनर इस्तेमाल कर रहे हैं। इस इंजेक्शन का नाम है हेपासेल। ये प्रिक्स कंपनी ने पाकिस्तान के अंदर लॉन्च किया हुआ है और इसके अलावा हैपागार्ड के नाम से भी आता है, वो स्टार कंपनी ने लॉन्च किया हुआ है। हापावान के नाम से आता है। ये इंजेक्शन नवान कंपनी ने जो है पाकिस्तान के अंदर लॉन्च किया हुआ है। और भी काफ़ी सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो इस नाम से आ रहे हैं, लेकिन क्या वजह है कि पूरी दुनिया में ये इंजेक्शन या ये फार्मूला जो है वो बहुत कम इस्तेमाल हो रहा है या ना होने के बराबर इस्तेमाल हो रहा है। दोस्तों, इसके अंदर जो फार्मूला है उसका नाम फिनॉक्सी 2 मिथाइल 2 प्रोपियोनिक एसिड है। ये फिनॉक्सी 2 मिथाइल 2 प्रोपियोनिक एसिड जो है इसका ताल्लुक क्लोफाइब्रेट्स की मेडिसिन के ग्रुप से है। अब ये क्लोफाइब्रेट्स जो मेडिसिन का ग्रुप है ये बेसिकली ह्यूमन के अंदर भी इस्तेमाल होता था पहले वक्तों में, और वेट के अंदर भी इस्तेमाल किया जाता था और अभी भी इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन ह्यूमन के अंदर इस ग्रुप का इस्तेमाल बहुत कम कर दिया गया है, क्योंकि इसके बारे में ये ख्याल किया जा रहा है कि ये कैंसर का और जो पित्ते की पथरी है उसका ये बायस बनता है। लेकिन वेट के अंदर भी ये फार्मूलेशन जो है पूरी दुनिया के अंदर बैंड हो गई है, लेकिन पाकिस्तान और इंडिया के अंदर ये फार्मूलेशन जो है वो इस्तेमाल होती है। ये क्लोफाइब्रेट्स जो हैं इसके बारे में फार्मासिस्ट कहते हैं कि ये अब पुराने हो चुके हैं, अब इनका इस्तेमाल का कोई फ़ायदा नहीं हो। अब मॉडर्न जो है इस टाइप्स की ड्रग मार्केट के अंदर आ चुकी हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि ये क्लोफाइब्रेट्स जो है इनकी एफिकेसी बहुत कम हो गई है और ये उतना असर नहीं देते जितने दूसरे क्लोफाइब्रेट्स देते हैं। तो बजाय इनका फ़ायदा होने के बॉडी के अंदर इनके नुकसान ज़्यादा है। लेकिन कंपनी क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा लॉन्च कर रही है, तो हम कंपनी की जो हिदायत हैं या उनकी इंडिकेशन हैं उनके मुताबिक मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले चलते हैं इस इंजेक्शन की कंपोजिशन के बारे में। मैंने स्क्रीन पे भी ये पट्टी लगा दी है, अगर आप देख सकें तो इस पे लिखा हुआ है कि इस हेपासेल के 1 ml इंजेक्शन के अंदर फिनॉक्सी 2 मिथाइल 2 प्रोपियोनिक एसिड 100 mg की मिकदार में मौजूद है। तो इसके अंदर ये फार्मूला मौजूद है। अगर इस फार्मूले की हम काम के बारे में बात करें तो ये जो फैट मेटाबॉलिज्म है, लिपिड मेटाबॉलिज्म है, उसको एक्टिव करता है और फैट और लिपिड्स को बॉडी के अंदर कम करने में अहम किरदार अदा करता है। और ख़ास तौर पर फैटी लीवर के अंदर, जानवरों के अंदर जिस तरह कीटोसिस के अंदर ये मसाइल आ जाते हैं, और भी काफ़ी सारे ऐसी कंडीशंस हैं जिनके अंदर ये मसाइल आ जाते हैं, वहाँ पर अगर हम इस इंजेक्शन को इस्तेमाल कर देंगे तो ये लिपिड मेटाबॉलिज्म को एक्टिव करके बॉडी के अंदर लिपिड को काम करके अपना असर दिखाएगा। अब चलते हैं कि कंपनी क्या कहती है कि हम इसको कौन सी कंडीशंस के अंदर या कौन सी बीमारियों के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन के सामने भी मैं पट्टी लगा देता हूँ, आप खुद भी इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, लेकिन मैं इसको मज़ीद आसान से लफ्ज़ों में एलेबोरेट कर देता हूँ। कंपनी कहती है कि अगर आप कैटल और शीप के अंदर इस इंजेक्शन को इस्तेमाल करते हैं तो ये इन बीमारियों पे बहुत अहम किरदार अदा करेगा। एक पहली बीमारी हेपेटिक लीवर। अब दोस्तों, हेपेटिक लीवर का मतलब है कि जिगर का फेल हो जाना। अब जिगर जो है वो किसी भी वजह से फेल हो सकता है, इसमें कोई बैक्टीरिया भी शामिल हो सकता है, कोई वायरल डिजीज़ भी हो सकती है, कोई फंगल डिजीज़ भी हो सकती है, और हत्ता कि लीवर फ्लूक की वजह से भी जिगर जो है वो डैमेज हो सकता है। अगर आपको ऐसी कोई भी वजह नज़र आए जिसमें लीवर डैमेज हो रहा, तो उस कंडीशन में आप हेपासेल इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, कंपनी बोलती है कि आप इसको एलिमेंट्री टॉक्सिकोसिस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एलिमेंट्री टॉक्सिकोसिस ऐसी कंडीशन होती है जिसके अंदर कोई भी पौधा या इससे रिलेटेड कोई भी चीज़ जानवर को खिला जाए। आप प्लांट टॉक्सिसिटी की भी बात कर सकते हैं, कोई ऐसा पौधा, कोई ऐसा पाउडर या कोई भी ऐसा फूल या ऐसा कोई पत्ता जानवर खा जाए जिसकी वजह से उसके अंदर लीवर फेल होने की चांस बढ़ जाए, तो उस कंडीशन के अंदर आप इस इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं।
तीसरी कंडीशन जो कंपनी बोलती है वो ह्यूमन इम्पैक्शन अगर हो तो उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ह्यूमन इम्पैक्शन के बारे में सिंपल सा मैं आपको बता देता हूँ कि सिंपली आप कह सकते हैं कि मैदे का रुक जाना। अब मैदे के अंदर मैदे के जो पहला हिस्सा है जिसे हम ह्यूमन बोलते हैं, उसके अंदर इतनी मिकदार में फॉरेन मटेरियल का इकट्ठा हो जाना कि वो मैदा काम करना छोड़ दे, तो इसको हम ह्यूमन इम्पैक्शन कहते हैं। तो इस कंडीशन में भी आप जो है हेपासेल इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगली नेक्स्ट जो कंडीशन कंपनी बताती है, डिस्पेप्सिया विद मेटियोरिज्म। ये ऐसी कंडीशन है, डिस्पेप्सिया की आप सिंपल बात करें तो इसको हम बदहजमी का नाम कह सकते हैं, और मेटियोरिज्म का मकसद है कि बॉडी के अंदर ह्यूमन के अंदर ब्लॉट का हो जाना, गैस का हो जाना। अगर मैदे के अंदर गैस हो जाए तो इस कंडीशन के अंदर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन जो है वो कीटोसिस। ये आप इसको बारे में जानते हैं कि इसमें लीवर जो है वो डिस्टर्ब होता है, और कीटोन बॉडी जो है वो लीवर के अंदर उनकी मिकदार बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इस कंडीशन के अंदर आप जो है इस इंजेक्शन को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा अगर लीवर फ्लूक का केस हो, और लीवर फ्लूक के केस में आप ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो यूज़ करेंगे, लेकिन उसके साथ अगर आप हेपासेल का इंजेक्शन साथ इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। इसके अलावा कंपनी लिखती है कि हार्सेस के अंदर आप इस इंजेक्शन को किसी भी ऐसी लीवर डिजीज जिनमें फीड इम्बैलेंस हो जाए, फीड की वजह से कोई टॉक्सिसिटी हो जाए, फीड की वजह से लिपिड प्रोफाइल डिस्टर्ब हो जाए, फीड की वजह से हार्सेस के अंदर किसी भी किस्म की कॉलिक या किसी भी किस्म की कोई कॉन्स्टिपेशन हो जाए, तो इस कंडीशन के अंदर आप इस इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा कंपनी ये भी कहती है कि पायरोप्लाज्मोसिस और लिप्टोस्पायरोसिस जैसी बीमारियों के अंदर अगर लीवर आपको पता है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि ये कंडीशन के अंदर हेमोलिसिस भी हो सकती है पायरोप्लाज्मोसिस के अंदर, तो उसमें लीवर डैमेज होने का खतरा मैक्सिमम हो जाता है। तो इस कंडीशन के अंदर भी आप इस इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कंपनी कहती है कि डॉग्स के अंदर अगर आप इंजेक्शन को इस्तेमाल करेंगे तो वहाँ पर हेपेटिक फ्लूर की वजह से आप इस इंजेक्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हेपेटिक फ्लूर डॉग्स के अंदर किसी भी वजह से हो सकती है, चाहे वो वायरल डिजीज़ की वजह से हो, चाहे वो फंगल डिजीज़ की वजह से हो, चाहे वो बैक्टीरियल डिजीज़ की वजह से हेपेटिक फ्लूर का चांस हो, वहाँ पर आप ये इंजेक्शन बिला झिझक यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक्टिरस कंडीशन ऐसी बोलते हैं, आप सिंपल सी ज़बान में से आप जॉन्डिस भी कह सकते हैं, जिसके अंदर आंख और जो जितनी भी म्यूकस मेम्ब्रेन है वो बिल्कुल पेल हो जाती हैं, वो येलो हो जाती हैं। तो उस कंडीशन के अंदर जो है उस कंडीशन को एक्टिरस कहते हैं, और इस कंडीशन के अंदर आप ये इंजेक्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा आप इसे लिप्टोस्पायरोसिस और मोस्ट इंपॉर्टेंट डिजीज जो डॉग्स के अंदर होती है वो कैनाइन डिस्टेंपर होती है, तो उस कंडीशन के अंदर भी जो है वो आप इस तरीके को बिला झिझक जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था कि कौन कौन सी ऐसी कंडीशंस या बीमारियां हैं जिनके अंदर कंपनी ने अपने ब्रोशर के ऊपर लिखा है या डिब्बी के ऊपर लिखा है कि आप इन कंडीशन के अंदर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब चलते हैं कि इस इंजेक्शन की एग्जैक्ट डोज क्या है, और इस इंजेक्शन को कौन कौन से रूट के जरिए हम जानवरों में लगा सकते हैं। दोस्तों कंपनी कहती है कि आप इसे 3 तरीकों से लगा सकते हैं। आप इसे पट्ठों में भी लगा सकते हैं, जिसे हम इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन बोलते हैं। आप इसे इंट्रापेरिटोनियल कैविटी, आप इंटरपेरिटोनियल कैविटी में भी लगा सकते हैं। इंटरपेरिटोनियल कैविटी कहते हैं, पेट के अंदर भी इसको डायरेक्ट लगा सकते हैं। और इसके अलावा कंपनी कहती है आप इसे इंट्रावीनस भी लगाएंगे, लेकिन आप इसे स्लो लगाएंगे। तो 3 रूट्स के जरिए आप हेपासेल इंजेक्शन को बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर सकते हैं। कंपनी कहती है कि अगर आप गाय, भैंस और हार्स के अंदर इसको इस्तेमाल करेंगे तो आप 10 सीसी 100 केजी बॉडी वेट पर इसका इस्तेमाल करेंगे। अगर शीप, गोट और डॉग्स के अंदर इस्तेमाल करेंगे तो 10 केजी बॉडी वेट पर आप 1 ml इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ कंपनी ये भी कहती है कि अगर आप इसको दोबारा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 24 घंटे के बाद आप इसका इस्तेमाल। तो दोस्तों ये था इसकी डोज और रूट। अब चलते हैं कि एक प्रिकॉशन इसके बारे में कंपनी लिखती है कि आपने इसको कैल्शियम, किसी भी कैल्शियम प्रिपरेशन के साथ उसके अंदर मिक्स करके इसको इस्तेमाल नहीं करना। मिसाल के तौर पर अगर आप कोई भी
कैल्शियम बेस्ड ड्रिप लगा रहे हैं जिसके अंदर कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट है, जिस तरह मिल्फून सी वगैरह या इस तरह की और काफ़ी कैल्सीमैक्स वगैरह ड्रिप्स आती हैं। अगर आप इसके अंदर डायरेक्ट जो है वो हेपासेल इंजेक्शन को डाल देंगे तो ये आपस में प्रेसिपिटेट बन जाएंगे। तो प्रेसिपिटेट वाली चीज़ जो है वो इंतहाई ख़तरनाक होती है। अगर आप उसको बॉडी के अंदर इंजेक्ट करते हैं तो इसके अंदर एम्बोलिज्म का चांसेस, जो खून की नालियों का ब्लॉकेज का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, और इसके अलावा जानवर की मौका पे डेथ भी हो सकती है। तो ये बात ज़हन में रखिएगा कि इस इंजेक्शन को आपने किसी भी कैल्शियम थेरेपी के साथ इस्तेमाल नहीं करना। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा।